कौम दोस्तों सुनाओ सब का की हाल है। उम्मीद करना ठीक दोस्तों। अज जनाब मोड़ असी दरिया से आए हैं तो बड़ा बेहतरीन माहौल है। ठंडी हवा घुली हुई है जनाब। पानी का लेवल तकरीबन लो हो चुका है, काफ़ी थल्ले चला गया पानी तो पिछू होर चांस है पानी आवन जनाब। तुम बेड़ी वेख रहे हो, उससे बेड़ी आ रही है। अज असं जनाब सैर करने जा रहे हैं, कोई झूठा झूठा लाया भी है असा कि अज चस चाल भी है। बाकी सवारियां भी नाल काफ़ी बैठिया ने जाना दरिया पार जाना, लेकिन असं झूठा झूठा लैके तो वापस आ जाना।